तो आज का टॉपिक मुझे लगता है बहुत लोगों का कंसर्न का टॉपिक है, क्योंकि एक तो ठंड बहुत पड़ रही है और सेकेंडली पैंडेमिक का समय है, कोरोना के नए नए रूप हम देखते आ रहे हैं। तो आज इसलिए मैंने सोचा कि आपको इस चीज से एजुकेट कराऊं। मेरा भी प्रॉब्लम हुआ था, बट हाउ आई डेल्ट विद द प्रॉब्लम, दिस वीडियो इज ऑल अबाउट दैट। ये एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन आपके दिमाग में जरूर आता होगा कि कफ एंड कोल्ड या फीवर के समय क्या हम बच्चे को फीड करा सकते हैं। तो इसका आंसर है जी हाँ। आप बहुत ही आराम से अपने बच्चे को, जब आपको फीवर हो या कोल्ड कफ हो, आराम से आप फीड करा सकते हैं, क्योंकि बच्चों के अंदर आपकी ब्रेस्ट मिल्क से ही एंटीबॉडीज बन रही है। कभी तो गर्म पानी पियो। आपको यहाँ 3 बातों का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, और वो 3 बातें हैं। पहला, आपको अपने हाथों को अच्छे से वॉश करना है इन केस यू आर सफरिंग विद कफ एंड कोल्ड और फीवर। सेकेंड इज, आप मास्क जरूर पहनिए, क्योंकि आप सबसे ज्यादा क्लोज प्रॉक्सिमिटी में है अपने बच्चे के साथ उस समय में, एंड दैट इज द पॉइंट वेयर मोस्ट चांस है कि आपका बच्चा उस समय इन्फेक्शन आपसे ले सकता है। तो व्हाई डोंट वी प्रिवेंट द थिंग्स बाय वेयरिंग अ मास्क। एंड थर्डली, बच्चे को फेस टू फेस कांटेक्ट ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ इन्फेक्शन, जब तक आप सफर कर रहे हैं, आप ठीक ना हो जाए अच्छे से, तब तक आप बच्चे को फेस टू फेस कांटेक्ट में मत लाइए। जैसे हम लोग नॉर्मली खेलते हैं बच्चे को लेके या किस करते हैं, तो वो सब चीज़ों को आप कोशिश करें अवॉइड कीजिए, क्योंकि यू नेवर नो कि आपका इन्फेक्शन किस ढंग से बच्चे को इन्फेक्ट कर जाए। सबसे पहले एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग विच आई थिंक पर्सनली, एवरीथिंग इज अबाउट द कंफर्ट ऑफ द बेबी। So breast milk or milk feeding is basically gives a psychological comfort to the kid. So बहुत ज़रूरी है आप बच्चे को अपने साथ उस समय लगा के फीडिंग कराएं। इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, बट प्रोवाइडेड कि आप वो जो मैंने 3 पॉइंट आगे बताए हैं उसको ज़रूर फॉलो कीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही। आशा करती हूँ कि आप इस वीडियो को अपना लाइक ज़रूर देंगे, और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो।